अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आपने जो इंजन की आवाज़ सुनी पहले, वो इस बाइक में क्लच बॉक्स की आवाज़ है। क्लच बॉक्स आवाज़ क्यों करता है और किस वजह से करता है, आखिर इसमें कौन सी ऐसी प्रॉब्लम आती है जिसकी वजह से क्लच बॉक्स आवाज़ करता है, इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डिटेल से, स्टेप बाय स्टेप। लेकिन आपने वीडियो पूरी देखनी है। अगर आपने वीडियो स्किप कर दी तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ये फॉल्ट किस जगह से है और क्यों आ रहा है, इसका मसला कब आता है और क्यों आता है, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ कि क्लच बॉक्स आवाज़ क्यों करता है। ये हमारे पास एक बाइक आई है, ये सुपर स्टार 100 सीसी बाइक है। एक सुपर स्टार आम वाले थे ये, लेकिन ये 100 सीसी सेलिब स्टार बाइक है। इसमें अक्सर ये प्रॉब्लम आ जाती है, लेकिन इसको ठीक करने का तरीका मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपने खोलनी है इसकी किक। किक का जो बोल्ट लगा हुआ है वो लगा हुआ है 10 mm का। ये देखिए, आपको दिखा रहा है इसके अंदर 10 mm इसके ऊपर लिखा हुआ है। ये इसका बोल्ट है। उसके बाद आपने किक निकालनी है बाहर। इसकी किक हमने बाहर निकाल दी। उसके बाद हम इसकी निकालेंगे क्लच, क्लच तार। एक मुंह के पेचकस से वर्म की थोड़ी सी साइज बड़ी करेंगे ताकि क्लच वायर आराम से निकल जाए इजी। ये देखें, इस तरह क्लच तार हमने निकाल दी। उसके बाद आपने खोलना है इसका ऑयल गेज। ये देखें, ये इसका लगा हुआ है फुटरेस का रबड़, लेकिन इसमें लगा होता है 10 mm का बोल्ट। इसका बेहतरीन सिस्टम बना हुआ है ताकि रबड़ बाहर ना निकले और गिरे ना। पहले हम ये निकालेंगे इसका रबड़। इसके रबड़ का जो बोल्ट है वो लगा हुआ है 10 mm का। ये रबड़ हमने बाहर निकाल दिया इसका। उसके बाद हम उसका खोलेंगे क्लच बॉक्स। क्लच बॉक्स के जो बोल्ट लगे हुए हैं वो लगे हुए हैं 8 mm के, और 8 लगे होते हैं, 8। वन बाय वन करके आपने सारे बोल्ट खोल देने इसके क्लच बॉक्स के। ये देखिए, क्लच बॉक्स के हमने बोल्ट सारे खोल दिए। उसके बाद आपने निकालना है क्लच बॉक्स बार।
ये देखें क्लच बॉक्स हमने इसका खोल दिया। ये इसका क्लच बॉक्स है। उसके बाद हम खोलेंगे इसकी क्लच आउटर पट्टी। पहले हम इसका निकालेंगे ऑयल थ्रू, जो कि क्लच बेरिंग के साथ लगा होता है। पहले पहले हम क्लच बॉक्स के बोल्ट को थोड़ा सा चोट लगाएंगे, क्योंकि ये जम जाते हैं, टाइट हो जाते हैं। हल्की सी चोट लगनी है, ज़्यादा नहीं लगानी। अगर ज़्यादा चोट लगाओगे तो आपका इंजन टूट सकता है आप बैक साइड से। इसलिए हल्की सी चोट लगा के आपने इसको बोल्ट खोलने पेचकस से, बड़ा वाला पेचकस आता है, हेवी वाला, उससे खोलने हैं। ये वाला, इससे पुश करके आपने खोलने हैं। इस तरह, जिस तरह मैं खोल रहा हूँ, ये देखें, आराम से खोलेंगे, बिल्कुल इजी। सारे बोल्ट हमने इसके खोल दिए। अभी आपने उठाना है छोटा सा पेचकश, चार मुंह का। फिर आपने उसके 7 बोल्ट खोलने हैं। सारे स्क्रू आपने खोलने हैं, वन बाय वन करके। ये देखें, क्लच आउटर पट्टी हमने खोल दी। उसके बाद जो इसमें आवाज़ है, मैंने बताया था आपको, मैं वीडियो में बताऊंगा कि इसका आवाज़ है, क्लच बॉक्स का जो बोल्ट है, ये अंदर वाला, ये वाला, ये आपको दिखा रहा है, ये वाला बोल्ट खुल गया है। इसकी वजह से क्लच बॉक्स आवाज़ करता है। इसको हम टाइट करेंगे अभी। सारी इंजन की आवाज़ जो है, खौफनाक आवाज़ इसमें आ रही थी, क्योंकि ये लगा हुआ मेन रॉड में, कनेक्टिंग रॉड के साथ कनेक्ट होता है। ये इसका ढीला हो गया था, खुल गया था। अभी हम इसको टाइट करेंगे। ये देखें, गोटी मैंने लगाई और ये बोल्ट देखो हाथ से खुल रहा है, यानी इसका ये बोल्ट खुल गया, इसकी ये आवाज़ कर रही। अभी हम उसको खोल के और दोबारा टाइट करेंगे। ये वाला बोल्ट है, ये इसका खुल गया था, क्लच बॉक्स का। उसके बाद क्लच बॉक्स खोल के हम लोग एक दो चीज़ें और देखेंगे। इसके अंदर होती है ड्राई प्लेट और गिरारी, यानी बुश भी लगा होता है, वो चेक करके फिर फिटिंग करेंगे। ये देखें, बिल्कुल परफेक्ट हो गया हर चीज़। उसके बाद हम करेंगे फिटिंग। ये इसका क्लच बुश है, इसको हल्की से आले लगा के आपने फिटिंग करना है। पहले पहले आपने बिठाना है क्लच बॉक्स। उसके बाद एक छोटा सा लगा होता है लॉक वाशर, ये सेफ्टी लॉक, ताकि बोल्ट खुल जाए तो बोल्ट बाहर ना निकले। इसकी वजह से बोल्ट रुका हुआ था, वरना आपका क्लच बॉक्स बाहर निकल सकता था। ये खुद कंपनी ने लगाया हुआ है, उसको बोलते हैं सेफ्टी लॉक वाशर। इसके ऊपर एक और वाशर आता है, मोटा सा, जो कहलाता है आउटसाइड वाशर, यानी बाहर की तरफ जो लगता है, ये वाला। उसके बाद हम लगाएंगे बोल्ट, ये वाला जो बोल्ट अक्सर खुल जाता है बाइक का चलते हुए।
अब इसको हम टाइट करेंगे। गोटी से टाइट करेंगे, लेकिन सेल्फ स्टार्ट गाड़ी है, उसका मैग्नेट उस तरफ से कनेक्ट में नहीं आएगा, यानी उसको हम पकड़ नहीं सकते, इसलिए गोटी को हम रख के इसको टाइट करेंगे छेनी से। छेनी हथौड़े से आपने उसको टाइट कर देना है। क्लच बॉक्स बोल्ट टाइट कर लिया हमने। उसके बाद मैंने बताया था सेफ्टी लॉक वाशर, उसकी लॉक इसके साथ कनेक्ट करनी है, ताकि अगर बोल्ट ढीला हो जाए तो बोल्ट बाहर ना निकले, ये इसलिए लगा होता है। तो आपने दोबारा से इसको वाशर प्रेस कर देनी है। उसके बाद आपने बिठानी है इसकी क्लच आउटर पट्टी, ये वाली, जिसमें छोटे लगे होते हैं स्क्रू चार। इसके बोल्ट आपने थोड़ा ज्यादा टाइट करने हैं ताकि खुले ना। उसके बाद आपने बिठाना है क्लच बेरिंग। क्लच बेरिंग बिठाने के बाद आपने बिठाना है इसका ऑयल थ्रू, ये वाला, ये देखें, ये इसका छोटा स्प्रिंग है और पिन है, इसमें बिठा के फिर आपने इसमें बिठा के लगा देना है। ये हमारा क्लच बॉक्स का पुशर बैठ गया, यानी इसको बोलते हैं ऑयल थ्रू। उसके बाद हमने बिठानी है इसकी क्लच बॉक्स पैकिंग, जो बड़ी वाली सील होती है। सिलिकॉन आपने यूज़ नहीं करनी, मसला नहीं है, लीकेज नहीं आएगी। ये इसका कहलाता है क्लच हैमर, यानी हथौड़ा, जिसके अंदर लगा होता है, ठीक है। ये आपने ध्यान में रखना है कि भूल न जाओ कहीं। उसके बाद आपने बिठाना है क्लच कवर, इंजन केस के साथ कनेक्ट करना है, बंद करना है। बिठा के आपने चेक करना है, क्लच को बिठा के आपने इस तरह वर्म को उठाकर चेक करना है कि क्लच काम कर रहा है नहीं कर रहा। इसको ऊपर करोगे तो क्लच बॉक्स बाहर की तरफ आएगा, यानी कि क्लच बॉक्स हमारा कनेक्ट हो गया है। उसके बाद हमने इसके जो बोल्ट है वो दोबारा से लगा देने हैं। क्लच बॉक्स के बोल्ट आपने टाइट करने, लेकिन क्लच बॉक्स के बोल्ट आपने टाइट करने एक्स शेप में, यानी क्रॉस में, आमने सामने बोल्ट टाइट करने। ये देखिए किस तरह मैं कह रहा हूँ, आमने सामने क्रॉस में। इस तरह क्लच बॉक्स की जो फेसिंग होती है, यानी क्लच बॉक्स की फिटिंग सीधी होगी।
क्लच बॉक्स के बोल्ट हमने सारे टाइट कर दिया। उसके बाद हमने लगा देनी इसकी किक। किक का बोल्ट मैंने बताया था 10 mm का लगा हुआ है पहले ही। ये आपको दिखा रहा है कि 10 mm का स्पिनर है। उसके बाद आपने इसको क्लच पकड़ के क्लच चेक करना है। उसके बाद आपने इसकी डालनी है ऑयल, इंजन ऑयल। इंजन ऑयल डालने के बाद आपने बिठाना है इसका क्लच तार। उसके बाद क्लच आपने चेक करके बाइक को कर देना है स्टार्ट। उसके बाद आपकी बाइक का आवाज़ है यानी इंजन जो बिल्कुल सुन्न हो जाएगा। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए विजिट करें माय यूट्यूब चैनल नेविनेक्स 4। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके।